स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ड्रीम फैंटेसी में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं होबार्ट हरिकेन वर्सेस सिडनी थंडर्स के बीच जो ये बिग बैश लीग का मैच नंबर 11 होगा, इसकी और इसके रिलेटेड ड्रीम 11 की टीम की। तो दोस्तों बात की जाए दोनों ही टीम के अभी तक के परफॉर्मेंस की, तो होबार्ट हरिकेन ने एक ही मैच खेला है और एक मैच उन्होंने मेलबॉर्न रेनेगेड के जो मेलबॉर्न रेनेगेड है उनके खिलाफ हार गए थे। और दोस्तों यहाँ पे सिडनी थंडर्स की बात की जाए, ये भी दोस्तों उतना ख़ास इनका सीज़न गया नहीं है। इनके ये भी अभी पॉइंट्स टेबल में 5 नंबर पे हैं, मतलब इन्होंने 4 मैच में शायद 2 मैच या 3 मैच इन्होंने हारे हैं। तो ये भी जो है बिलो एवरेज टीम जा रही है। अभी तक इनका भी कॉम्बिनेशन ठीक से बैठा नहीं है, क्योंकि दोस्तों दोनों ही टीम्स में जो अच्छे परफॉर्मेंस हैं, जो बड़े बड़े नाम हैं, वो जो नेशनल ड्यूटीज़ पे हैं, उस कारण से शायद हो सकता है कि टीम में अभी बैलेंस नहीं बन रहा हो। लेकिन दोस्तों जो भी हो, यंगस्टर्स बहुत अच्छा करके दिखा रही हैं। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे ड्रीम 11 की टीम दिखा दूँ, और साथ ही साथ जो भी इन्फॉर्मेशन मेरे पास अभी तक अवेलेबल है वो सारी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने एक टीम ऑलरेडी बना के रखी है और मैंने फुल एनालिसिस के साथ साथ ये टीम बनाई है। तो मैं आपको यहाँ पे ये शो कर देता हूँ टीम हमने किस तरीके से बनाई है। तो यहाँ विकेट कीपर में हमने यहाँ पे जॉस बटलर को लिया है। आप यहाँ पे मैथ्यू वेड के साथ जा सकते हैं। मैथ्यू वेड थोड़ा नीचे बैटिंग करने आते हैं, लेकिन जॉस बटलर ओपन कर रहे हैं, तो इनके साथ हम जा रहे हैं। आप अगर जाना चाहते हैं या एक से ज़्यादा टीम बनाते हैं या ग्रैंड लीग्स के लिए ट्राई करना चाहते हैं, तो आप मैथ्यू वेड के साथ जा सकते हैं। चलिए बैट्समैन की बात करते हैं। तो बैट्समैन में जॉर्ज बेली, जो कि होबार्ट हरिकेन की तरफ से कैप्टनशिप करेंगे, तो इनको हमने रखा है। और हमने यहाँ पे नेक्स्ट कॉलम फर्ग्यूसन को रखा है, जो कि पिछले मैच में खेले थे और अच्छा इन्होंने कंट्रीब्यूट किया था बैट के साथ। और उसमें हमने यहाँ पे कर्टिस पैटरसन को रखा है, जो कि 1 डाउन या 4 नंबर पे बैटिंग करने आ सकते हैं, तो इनको हमने रखा है। और यहाँ पे जो हमने रखा है बेन मैकडरमट, जो कि होबार्ट की तरफ से 1 डाउन आएंगे बैटिंग करने के लिए, तो इनको हमने यहाँ पे रखा है। जो कि पिछले मैच में भी थोड़ा बहुत इनको स्टार्ट मिल गया था, लेकिन उसको बड़े स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर पाए, लेकिन आशा है इस बार करके दिखाएंगे। दोस्तों ये 4 बैट्समैन हमने खिलाए हैं। यहाँ पे एलेक्स डोलन का ऑप्शन आपके पास रहेगा, जो कि ओपन करेंगे DRC शॉट के साथ। तो इनका ऑप्शन रहेगा एडन ब्लिजार्ड, शायद ये नहीं खेले इस मैच में भी। दोस्तों आप यहाँ पे जो है नेक्स्ट बेन रोरर को ऐड कर सकते हैं, जो कि दोस्तों ये भी एक अच्छे बैट्समैन है, तो इनको भी आप ऐड कर सकते हैं। रायन गिब्सन का हम गारंटी नहीं कह सकते अभी तक कुछ। तो चलिए ऑलराउंडर की बात करते हैं। तो ऑलराउंडर में दोस्तों हमने यहाँ पे शेन वैटसन को इंक्लूड किया है अपनी टीम में, और दोस्तों ये हमने अर्जुन नायर को इंक्लूड किया है सिडनी थंडर की तरफ से, और हमने यहाँ पे DRC शॉट को इंक्लूड किया है, जो कि ओपन करेंगे और अपने 4 ओवर पूरे डालेंगे। और अर्जुन नायर स्पिन बॉलिंग के साथ साथ जो है बैटिंग में 6ठे नंबर पे आएंगे। और दोस्तों शेन वैटसन जो है 4 नंबर पे आएंगे, और पिछले मैच में 1 डाउन आ गए थे, तो दोस्तों हो सकता है इस बार भी 1 डाउन आ सकते हैं। तो दोस्तों वैटसन अच्छे ऑप्शन है, अच्छे लय में लग रहे हैं। आप यहाँ पे क्रेडिट मैनेज करते हैं तो डैन क्रिश्चियन के साथ जा सकते हैं। डैन क्रिश्चियन भी अच्छे ऑप्शन है, आप इनके साथ भी जा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे नीचे ज़्यादा ऑप्शन नहीं है। यहाँ पे हो सकता है अगले मैच में टॉम रोजर्स जो है अपना डेब्यू कर ले, लेकिन ग्रैंड लीग्स के लिए आप ट्राई कर सकते हैं इनको, लेकिन स्मॉल लीग्स में इग्नोर कर सकते हैं। चलिए बॉलिंग की बात करते हैं। तो बॉलिंग में दोस्तों यहाँ पे हमने जो इंक्लूड किए हैं वो मिच मैकलेगनिगन को हमने इंक्लूड किया है, और टाइमल मिल्स। दोस्तों बहुत ही कम लोगों ने टाइमल मिल्स को लिया होगा या पिक किया होगा स्मॉल लीग्स में, तो ज़रूर जो है आप इनको पिक करें। 100% श्योर हूँ इनको पिक करते हुए मैं, क्योंकि बहुत सारे वेरिएशन इनके पास है। स्लो बॉल बहुत अच्छी डालते हैं, बैक ऑफ द हैंड। दोस्तों हो सकता है चाहे हो कि ये पिछले मैच में जो है बहुत ही ज़्यादा रन खाए, लेकिन दोस्तों अगले मैच में ज़रूर जो है ये कुछ कमाल करके दिखाएंगे, तो ज़रूर आप इनको टीम में रख सकते हैं। तो चलिए मैं अभी थर्ड बॉलर जो हमने पिक किया है वो भी मैं आपको बता दूं। जो हमने पिक किया जोफ्रा आर्चर, जो कि पिछले मैच में बहुत ही सेंसेशनल इन्होंने बॉलिंग की, और शायद इनकी एक बॉलिंग ही उसमें एक पॉजिटिव निकला होबार्ट हरिकेन को। तो दोस्तों ये अच्छे पिक रहेंगे। आप यहाँ पे फवाद अहमद को ले सकते हैं, जो कि स्पिन बॉलिंग करेंगे, इनको आप ले सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे एंड्रयू फेकेटी का ऑप्शन मैं आपको उतना सेफ नहीं बता सकता, लेकिन यहाँ जो नीचे ऑप्शन है रोज़ को आप ले सकते हैं दोस्तों यहाँ पे। दोस्तों यहाँ पे क्रिस ग्रीन, जो कि दोस्तों बॉलिंग की ओपन करेंगे सिडनी थंडर की तरफ से, और बहुत ही इकोनॉमिकल बॉलिंग ये करते हैं, तो इनको आप ज़रूर जो है अपनी टीम में रख सकते हैं। तो चलिए अभी जो टीम कंप्लीट है, इसका कैप्टन और वाइस कैप्टन हम देख लें। तो दोस्तों हमने यहाँ पे शेन वैटसन को कैप्टन दिया है, और DRC शॉट को हमने वाइस कैप्टन दिया है, जो कि दोनों ही बैटिंग में बहुत अच्छी कंट्रीब्यूशन करते हैं और साथ ही साथ अपने बॉलिंग में भी फुल कोटा ओवर डालते हैं। दोस्तों दोनों ही अच्छे हमने कैप्टन और वाइस कैप्टन पिक किए हैं। आपके पास यहाँ पे जॉर्ज बेली, कर्टिस पैटरसन, जॉस बटलर और
जो कि मैकडरमॉट, इनका जो है कैप्टन या वाइस कैप्टन के लिए ऑप्शन रहेगा। आप इनको भी जो है कैप्टन या वाइस कैप्टन स्मॉल लीग्स में ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए, हमारी टीम कंप्लीट है। आप इसका यहाँ पे एक बार प्रीव्यू देख सकते हैं फिर से। आप अगर यहाँ पे चाहें तो स्क्रीनशॉट भी इसका लेकर सेव कर सकते हैं। दोस्तों, आपको अगर टीम और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, और आने वाले वीडियोस के लिए आप बेल आइकन को ज़रूर एनेबल कर दें ताकि आपको तुरंत नोटिफिकेशन जो है मिल जाए। तो उसमें और भी कोई आपको अगर सवाल पूछना हो या तो और कुछ आप कमेंट करना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर दें, या तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले, जो कि हमने डिस्क्रिप्शन में जो प्रॉबेबल प्लेइंग 11 सॉरी दोस्तों स्क्वाड्स मैंने दे रखी हैं और की प्लेयर्स मैंने वहाँ पे दे रखे हैं। तो वहाँ साथ ही साथ मैंने अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक भी दे रखा है, तो वहाँ से आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। चलिए, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।